ये है सबसे स्टाइलिश कैट आई हुक, जिसे किसी भी दीवार पे आप बिना किसी ड्रिल की मदद के लगा सकते हैं। जैसे ही आप इस पे की हैंग करेंगे, इस कैट की आईज ओपन हो जाएंगी, जो कि दिखने में काफी स्टाइलिश लगती है। चार्जिंग स्टेशन आपके 3 डिवाइस को सेम टाइम पे चार्ज कर सकता है। इसमें आपको 20 वॉट की फास्ट वायरलेस चार्जिंग मिलती है तीनों डिवाइस के लिए। बच्चों के लिए यह है सबसे कूल फ्लाइंग गैजेट। इसे आप किसी भी डायरेक्शन में थ्रो कर सकते हैं और ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन फॉलो करेगा। फ्लाइंग टॉयज में ये सबसे सेफ है और इसे आप किसी भी यूएसबी केबल से चार्ज। ये स्मार्ट अम्ब्रेला आपको सिर्फ बारिश और धूप से ही नहीं बल्कि गर्मी से भी बचाएगा। इस अम्ब्रेला में लगा फैन आप जरूरत पड़ने पर ऑन कर सकते हो और इसमें पावर बैंक भी है। इससे आप अपना मोबाइल भी चार्ज कर सकते हो।